ये कहानी चीन के कुछ बेहद अनोखे मुर्गी पालन की है। शुरुआत में किसानों ने पुराने टायरों से मुर्गी के लिए छोटे छोटे घोंसले बना दिए। हर मुर्गी के लिए एक निजी कमरा। यहाँ मुर्गियाँ आराम से बैठती और अंडे देती। इससे अंडे इकट्ठा करना न सिर्फ आसान हुआ बल्कि ज्यादा साफ सुथरा भी। जैसे जैसे मुर्गियों की संख्या बढ़ती गई, किसानों ने थिएटर के स्टेज जैसे मल्टी लेवल रैक बना लिए। कई मुर्गे ऊपर चढ़ जाते और एक दूसरे से जोर जोर से बांग देने की होड़ लगाते। लेकिन जब जगह की कमी हो गई तो उन्होंने मुर्गियों को पहाड़ियों में आजाद छोड़ दिया। हैरानी की बात तो ये है कि कुछ मुर्गियां पेड़ों पर चढ़ना भी सीख गई। वो पेड़ों की शाखाओं पर बैठकर बांग देती, जो देखने में बड़ा ही अजीब लगता है। जब खाने का समय होता तो मालिक एक धातु की थाली के नीचे डंडा मारता है। फिर क्या, कुछ ही सेकंड में पहाड़ के कोने कोने से हजारों मुर्गियां दौड़ती हुई चली जाती हैं। अंडे यहाँ वहाँ बिखरे पड़े मिलते हैं और कभी कभी तो उन्हें इकट्ठा करने में पूरा दिन लग जाता है। यह तरीका भले ही देखने में थोड़ा अव्यवस्थित लगे, लेकिन असल में ये काफ़ी असरदार और काबिल तारीफ है।